हेलो क्लैशर्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं शेयर करने जा रहा हूँ लेजेंड लीग के अटैक्स यूजिंग वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव मेटा करेंटली, जो कि ब्लिज़र्ड ड्रैगन्स है। अगर आप भी हर बेस इजली ट्रेस करना चाहते हैं तो आज की वीडियो पूरी देखें। होपफुली आप लोग भी कुछ सीख पाएंगे और थोड़ी सी प्रैक्टिस करके आप भी हर बेस इजली ट्रेस कर पाएंगे। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गो टू टुडेज अटैक्स। होपफुली आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आएगी और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल ताकि फ्यूचर कंटेंट भी आप लोगों को आसानी से मिल सके।